www.attableeg.com, the reviver of Iman. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله العظيم. بزرگان محترم، معزز خواتین، مائیں، بہنیں اور بیٹیاں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں دو دن سے مسلسل اسے سورت کے سلسلے میں چند باتیں عرض کر رہا ہوں. میں پھر آج جو آیات اس سے پہلے تلاوت کی گئی اس کا ترجمہ ریپیٹ کر دوں. الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اللہ کے لیے ہیں جو سارے جہان کا رب ہے. الرحمن الرحیم، جو بہت نہایت رحم کرنے والا اور بڑا رحیم ہے. مالک یوم الدین، جو قیامت کے دن کا مالک ہے، جو جزا کے دن کا مالک ہے، جو بدلے کے دن کا مالک ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایاک نعبد، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ تعالی جل شانہ ہی کی عبادت ہوتی ہے. عبادت کی تعریف یہ ہے کہ کسی کی نہایت تعظیم کرتے ہوئے دل و جان سے غایت درجہ تذلل اختیار کرنا، عاجزی اختیار کرنا، اس کو کہا جاتا ہے عبادت. کسی کی نہایت تعظیم کرتے ہوئے انتہائی درجہ تذلل اختیار کرنا، اس کے سامنے عاجزی اختیار کرنا دل و جان سے، اس کو کہا جاتا ہے عبادت. اسے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اگر انسان کسی کے سامنے تذلل اختیار تو کر رہا ہے لیکن وہ اپنے اختیار سے نہیں. عبادت میں شرط اپنے اختیار سے. اگر وہ اپنے اختیار سے نہیں، کوئی دندہ لے کر کے اس کو سجدہ کروا رہا ہے، کوئی دندہ لے کر کے اس کو مار رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ لا الہ الا اللہ پڑھ لے، سجدہ کر لے، نماز پڑھ لے، تو یہ عبادت نہیں کہا جائے گا. عبادت نام ہے نہایت تعظیم کرتے ہوئے دل و جان سے کسی کے سامنے تذلل اختیار کرنا. تو اس میں اپنا اختیار ضروری ہے، اس لیے کہ جب تک انسان کا اپنا اختیار نہیں ہوگا وہاں تک وہ تعظیم کا مسئلہ ہی کہاں ثابت ہو سکتا ہے. اس لیے کہ کوئی دندے مار کر کے اگر اس کو سجدے کروا رہا ہے، نماز پڑھوا رہا ہے، تو وہ تعظیم کے ساتھ نہیں کر رہا ہے، وہ تو جو ہے وہ کسی کے زور کی بنیاد پر کر رہا ہے، تو اس کو عبادت نہیں کہا جاتا. اسی طرح اگر کوئی آدمی کسی کے سامنے سجدہ تو کر رہا ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ تعظیم کے ساتھ نہیں کر رہا ہے، اس کے دل میں اس کی عظمت نہیں ہے، تو اس صورت میں یہ تمسخر ہے، یہ مذاق ہے. اس لیے کہ بغیر عظمت کے کسی کے سامنے سجدہ کرنا یہ اس کی مذاق اڑانا ہے. معلوم یہ ہوتا ہے کہ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ عظمت نہیں ہے، بس ویسے ہی تیری ہنسی مذاق کے لیے میں تیرے سامنے جھک رہا ہوں. تو یہ تمسخر کی شکل ہے، عظمت ہونا ضروری ہے. جب عبادت کی تعریف میرے بھائیوں اور بہنوں سمجھ میں آ گئی تو تعالی جل شانہ عم نوالہ کے سامنے انتہائی تعظیم کے ساتھ، انتہائی تعظیم کے ساتھ دل و جان سے اپنی ذلتی کو اختیار کرنا، اپنی عاجزی کو اختیار کرنا، چاہے وہ نماز کی شکل ہو، چاہے وہ روزے کی شکل ہو، چاہے وہ زکات کی شکل ہو، چاہے وہ حج کی شکل ہو، ان تمام صورتوں پر عبادت کا اطلاق ہوگا کہ انتہائی تعظیم کرتے ہوئے اپنے رب کے، اپنے رب کریم کے سامنے دل و جان کے ساتھ تذلل اور عاجزی کو اختیار کرنا. پھر ظاہر سی بات ہے کہ دو قید خاص طور پر عبادت میں مطلوب ہے، ایک تو نہایت تعظیم اور دوسرا انتہائی تذلل. اور ظاہر سی بات ہے کہ نہایت تعظیم اسی ذات کے لیے ہو سکتی ہے جو ہم سے وراء الورا ہو، ہم سے اوپر ہو، ہمارے برابر نہ ہو، ہماری طرح نہ ہو. معلوم ہوتا ہے کہ دنیا کے کسی انسان کے سامنے، چاہے وہ ولی ہو، غوث ہو، قطب ہو، ابدال ہو، زندہ ہو، مردہ ہو، قبر میں ہو، قبر کے باہر ہو، نہایت تعظیم اس کی نہیں ہوگی، اس لیے کہ وہ ہماری طرح ہے.
और जब हमारी तरह है तो निहायत ताजीम के साथ तजल्लुल का मसला वहां नहीं हो सकता है। इसीलिए गैरुल्लाह के सामने सजदा करने को शिर्क करार दिया गया। चूंकि तुमने रब्बे करीम के साथ इबादत का जो मसला था वो इबादत का मसला उसको दिया जो अल्लाह से नाकिस है, अल्लाह से अधूरा है, अल्लाह की मखलूक है, अल्लाह की सिफतों का मजहर है, वो खुद अल्लाह नहीं है, उसमें खालिकियत की शान नहीं है, उसमें मालिकियत की शान नहीं है, वो मखलूक है, उस पर मौत तारी हुई, उस पर बीमारी तारी हुई, उस पर हालात आए। जाहिर सी बात है कि जो इन तमाम हालात से घेरा हुआ हो उसके सामने सजदा नहीं हो सकता है, कतान नहीं हो सकता। बल्कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपने मरजुल वफात में एक मरतबा चादर खोल कर इरशाद फरमाया, अला ला तत्तखिदु कब्री वसना, ए लोगों मेरी कब्र को बुतखाना न बनाना। अला ला तत्तखिदु मस्जिदा, ए लोगों मेरी कब्र को मौज़ए सजदा न बनाना, यानी मेरी कब्र पर सजदा न करना। हजरत सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहि मजमईन ने वफी रिवायतिन हजरत उमर ने इरशाद फरमाया कि हजरत ये अजम के बादशाह जिनके सामने लोग सजदा करते हैं आप ज्यादा हकदार हैं कि आपके सामने सजदा किया जाए। हजरत ने फरमाया अभी तुम यही हो, सजदा सिर्फ अल्लाह को होगा। शरीयत मिन कबलिना में एक अदब के खातिर, एक एहतराम के खातिर, एक ताजीम के खातिर सजदा करने की इजाजत थी। जैसे शरीयत यूसुफ अलैहिस्सलाम के अंदर मिलता है कि जो उन्होंने ख्वाब देखा था उस ख्वाब की ताबीर में याकूब अलैहिस्सलाम का झुकना और सजदा करना और वालिदा का करना और भाइयों का करना, ये सजदा सजदे ताजीमी था, सजदे अदब था, सजदे एहतराम था। लेकिन चूंकि ये आखिरी शरीयत है और इस शरीयत में अगर सजदे ताजीम की, सजदे एहतराम की, सजदे अदब की इजाजत दी जाती तो आज उंगली पकड़ी जाती है, कल को हाथ पकड़ लेते हैं, सजदे ताजीम से सजदे इबादत हो जाता। इसलिए हमारी शरीयत में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही से इसको मना कर दिया और ये फरमाया कि अल्लाह के अलावा किसी को सजदा नहीं हो सकता है। तो इबादत नाम है इंतहाई ताजीम के साथ दिलो जान से अपने रब के सामने तजल्लुल इख्तियार करना, इसको इबादत कहा जाता है। और ये जिन सिफात के साथ इबादत की तारीफ की गई, इंट्रोडक्शन कराया गया, ये अल्लाह ही के लिए जेब देता है, ये गैरुल्लाह को जेब नहीं देता। इसलिए गैरुल्लाह की इबादत भी नहीं होगी, गैरुल्लाह को सजदा भी नहीं होगा और किसी तरह के इबादत के मसाइल नहीं हो सकते। अगर कोई इसको इख्तियार करेगा तो इस सूरत में उसको शिर्क करार दिया जाएगा। अल्लाह जल्ला शानहु इस शिर्क और इन खुराफात से और अल्लाह की नाफरमानी से हक तआला हमारी पूरे पूरी हिफाजत फरमाए। इसीलिए आप गौर फरमाएं कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फर्जंद अर्जमन इब्राहिम रजी अल्लाह तआला अन्हु, जो मारिया किप्तिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो आपकी बांदी है, उनसे पैदा हुए और 16 या 17 महीना जिंदा रहने के बाद उनका इंतकाल हो गया। यह भी अल्लाह का एक अजीब मजला है कि आपकी मुजक्कर औलाद कोई ना रही, जितने बच्चे हुए मुजक्कर मेल वो सब इंतकाल कर गए, चाहे वो तय्यब हो, ताहिर हो, कासिम हो, इब्राहिम हो रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम, वो सब इंतकाल कर गए। अलबत्त आपकी बेटियां जिंदा रही, फातिमा, ज़ैनब, रुकैया, उम्मे कुलसुम, ये बेटियां जिंदा रही और अब तआला ने सिलसिले नसब भी बेटियों से चलाया, कोई हसनी है, कोई हुसैनी है, यानी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा से जो सिलसिला चला उसमें कोई हसन की औलाद से हुआ, कोई हुसैन की औलाद से हुआ, कोई हसनी हुआ, कोई हुसैनी हुआ। हमारे पास बुजुर्गों ने अजीब व गरीब बात लिखी है कि सिलसिले हसनीयत पर अगर गौर किया जाए तो उनमें जमाल ज्यादा पाया जाता है और सिलसिले हुसैनीयत पर अगर गौर किया जाए तो उसके अंदर जलाल ज्यादा पाया जाता है, क्योंकि वो सिलसिला ऊपर से चलाए और हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु में जमाल का गलबा था, हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु में जलाल का गलबा था। इसलिए वो सिलसिला जो है
ऊपर से चला है। बहरहाल जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुज़क्कर औलाद कोई न रही। इसमें उलमा ने हिकमत यह रखी है कि बहुत मुमकिन है कि आपकी मुज़क्कर औलाद जिंदा रहती तो कल को कोई आपके इंतकाल के बाद आपकी औलाद को नबी तस्लीम कर लेता तो खातिबुन्नबियीन के मसले पर असर पड़ने वाला था, इसलिए अल्लाह ने औलाद को उठा लिया। लेकिन एक सवाल इस पर यह भी तो हो सकता है कि फिर अल्लाह मुज़क्कर औलाद देता ही नहीं, फिर मुज़क्कर औलाद क्यों दी? इसका जवाब यह है कि मुज़क्कर औलाद देकर, मेल औलाद देकर, नर औलाद देकर हक तआला जल्ला शानहू अम्मा नवालहू ने नबी की कुदरत को बताया कि नबी अलैहिस्सलाम में वो कुव्वत है कि सिर्फ फीमेल नहीं, मेल औलाद भी हो सकती है, मुज़क्कर भी हो सकती है। इसलिए आपकी कुव्वत का इशारा फरमाया और औलाद लेकर के खत्म नबूवत की तरफ इशारा फरमाया। मुज़क्कर औलाद को लेकर, मेल औलाद को लेकर खत्म नबूवत की तरफ इशारा फरमाया। तो बहरहाल हजरत इब्राहिम रजी अल्लाह तआला अन्हु का जब इंतकाल हुआ तो हुआ यह था कि उसके अगले दिन सूरज ग्रहण हुआ था और दूसरे दिन इब्राहिम रजी अल्लाह तआला अन्हु का इंतकाल हुआ। कुछ सहाबा ये कहने लगे कि इब्राहिम, आज इब्राहिम का इंतकाल हुआ और दूसरे दिन सूरज ग्रहण हुआ, तो कुछ सहाबा ये कहने लगे कि ये जो सूरज ग्रहण हुआ है ये इब्राहिम के ऊपर गम कर रहा है सूरज, ये इब्राहिम की वजह से सूरज ग्रहण हुआ। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इस बात का पता चला, मेरे भाइयों और मेरी बहनों, हमारे मुतालिक अगर इस तरह तारीफी कलिमात कहे जाते कि इनके इंतकाल पर बादल भी रो रहा है, आसमान भी रो रहा है, आफ्ताब भी रो रहा है, तो हम कितने खुश हो जाते। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश नहीं हुए, इसलिए कि आप खुराफात को मिटाने आए थे, आप शिर्क को मिटाने आए थे, आप कुफ्र को मिटाने आए थे, आपको अपनी तारीफ का मसला नहीं था, आपको अल्लाह की तारीफ का मसला था। इसलिए आपने, जब सहाबा ने ये बात की तो फौरन आपने इरशाद फरमाया कि ऐसी बातें न करो, इन ये जो सूरज ग्रहण हुआ है लायन तशफान ले मौत आहदिम वलाले हयाती ही, इसका ताल्लुक किसी की मौत और हयात से नहीं है, बल्कि ये अल्लाह ताला की कुदरत है जो अल्लाह अपनी कुदरत को जाहिर करना चाहता है, बताना चाह रहा है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रिवायत में बहुत जबरदस्त बात इरशाद फरमाई और इशारा फरमा दिया इस बात की तरफ कि अल्लाह ही की तारीफ और उसी की इबादत होगी। बुखारी शरीफ में रिवायत है, बल्कि सही है इनकी मुत्तफक अलैह रिवायत है कि हुदैबिया में जब जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए तो उस मौके पर रात में बारिश हुई। फजर की नमाज के बाद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा की तरफ मुतवज्जे हुए और आपने इरशाद फरमाया कि आज की रात मेरे अल्लाह ने क्या कहा। सहाबा ने फरमाया अल्लाह व रसूलु आलम। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया आज की रात में मेरे अल्लाह ने यूं कहा कि कुछ मोमिन रहे और कुछ काफिर हो गए। फिर हुजूर पाक शासन ने वजाहत करते हुए फरमाया कि जिन्होंने यूं कहा कि अल्लाह ने बारिश बरसाई वो मोमिन रहे, यानी अल्लाह पर ईमान रखने वाले, और जिन्होंने यूं कहा कि फला सितारा निकला और उसने बारिश बरसाई, मेघधनुष निकला और उसने बारिश बरसाई, ये चीज निकली और इसने बारिश बरसाई, फरमाया काफिरुन, उसने कुफ्र किया अल्लाह के साथ। मालूम यह होता है हजरत इमाम मोहम्मद इब्ने इदरीस अश्शाफी रजी अल्लाह तआला अन्हु का कौल इमाम नववी ने मुस्लिम शरीफ में नकल किया कि इमाम शाफी रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं कि तुम इशारे के तौर पर भी मखलूक की तरफ इन चीजों की निस्बत न करो, इशारे के तौर पर भी नहीं कि इस सितारे की बुनियाद पर होगा या इसकी बुनियाद पर होगा, शरीयत में यह भी पसंदीदा चीज नहीं है। तो इय्याका नअबुदु, इबादत अल्लाह ही की होगी, अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं हो सकती है, इसलिए कि निहायत ताजीम और निहायत तजल्लुल ये उसी जात को जेब देता है जो खालिक व मालिक है, जो पालनहार है, जो मुरब्बी है, जिस पर हालात नहीं आते, उसी को जेब देता है। इय्याका नअबुदु, फिर यहां इय्याका अअबुदु होना चाहिए था, इसलिए कि हर आदमी जो इबादत कर रहा है वो अपनी इबादत कर रहा है और कह रहा है ए अल्लाह मैं तेरी ही इबादत करूंगा, तो अअबुदु वाहिद मुतकल्लिम का सेगा होना चाहिए था, ये जमा का क्यों लाए, जबकि मैं अकेला अलहमदो शरीफ तो पढ़ रहा हूं, तो इय्याका अअबुदु न के इय्याका नअबुदु,
नाबुदू का माना तो हम सब तेरी इबादत, और आबुदू का माना मैं इबादत कर रहा हूं, तो आबुदू नहीं कहा नाबुदू कहा। मुफस्सरीन फरमाते हैं, हजरत मौलाना इदरीस साहब कांडलवी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तफसीर में लिखा फरमाया कि उसकी वजह यह है, ए इबादत करने वाले तू जब इबादत के लिए खड़ा हुआ है और अल्लाह ही की इबादत कर रहा है तो नाज न करना कि मैं इबादत कर रहा हूं, तेरे जैसे तो बहुत इबादत कर रहे हैं। इय्याका नअबुदु, तेरी ही इबादत हम करते हैं, मैं अकेला नहीं हूं अल्लाह की इबादत करने वाला, अल्लाह के बेशुमार बंदे जो अल्लाह ताला की इबादत कर रहे हैं। और कैसे इबादत कर रहे हैं, बहुत से अहलुल्लाह और बहुत सारे अल्लाह वाले जिनकी रातों रात गुजर जाती है रुकू में, सजदों में, क़याम में, तिलावत में। राबिया बसरिया रहमतुल्लाह अलैहा के बाप में लिखा है कि रात भर इबादत करती थी और सुबह को फजर के मौके पर कहती थी अल्लाह रात छोटी हो गई तो उससे बात करते करते। ये है हमारे बुजुर्गान दीन और अकाबिर जिनकी जिंदगियां रात रात गुजर जाती थी इबादत के लिए, तो मैं अकेला इबादत करने वाला नहीं हूं ताकि मुझे मेरी इबादत पर नाज हो और फख्र हो और गुरूर हो। अल्लाह ने जमा का लफ्ज इस्तेमाल करके, गुजराती में बहुवचन का लफ्ज इस्तेमाल करके इशारा किया इस बात की तरफ कि बहुत सारे बंदे अल्लाह की इबादत करते हैं। इय्याका नअबुदु, ए अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं, ये तेरी ही इसीलिए लाए हैं कि इय्याका को पहले लाए, वरना होना तो चाहिए था नअबुदुका, हम तेरी इबादत करते हैं, लेकिन इय्याका को लाकर बता दिया। इसीलिए हमारे मुफस्सरीन तर्जमा फरमाते खास हम तेरी ही इबादत करते हैं। वइय्याका नस्तईन, और ये अल्लाह हम तुझी ही से मदद मांगते हैं। ये वइय्याका नस्तईन दो तफसीरें हैं इसकी। एक तफसीर तो ये है कि इसका ताल्लुक इय्याका नअबुद से, और इशारा है इस बात की तरफ कि अल्लाह इबादत तेरी तौफीक के बगैर नहीं हो सकती, तेरी इस्तेआनत के बगैर नहीं, तेरी मदद के बगैर नहीं। जब तक तू हमारी मदद नहीं करेगा वहां तक जो है हम इबादत नहीं कर सकते। वही या तनस्तईन, ए अल्लाह हम तुझी से इस्तेआनत मदद मांगते। इस्तेआनत का मतलब मदद मांगना, ए अल्लाह हम तुझ ही से मदद मांगते हैं। इलाहल आलमीन तू इबादत में हमारी मदद फरमा। शैतान हमें दूसरी तरफ ले जाता है, फजर में उठने नहीं देता, सही काम करने नहीं देता, अखलाक हसना पर चलने नहीं देता। ए अल्लाह हम तुझसे कह रहे हैं कि तू हमारी मदद फरमा, हम तुझे ही से मदद मांगते हैं। इलाहल आलमीन तू हमें इबादत की तौफीक अता फरमा। दूसरी तफसीर इसकी ये है वइय्याका नस्तईन, हम हर मामले में तुझसे मदद मांगते हैं, तमाम मामलात में तुझसे मदद मांगते। अगर मैं ताजिर हूं तो तिजारत के मसले में मैं तुझसे मदद चाहता हूं, अल्लाह मुझे हलाल रोजी का इंतजाम कर दे, शरीयत वाली तिजारत अता फरमा। अगर मैं किसान और फार्मर हूं, खेरुत हूं, तो अल्लाह खेती के रास्ते में तेरी शरीयत मुझे बता दे ताकि मैं सही तौर पर अपनी खेती कर सकूं। अल्लाह मैं आलिम हो तो तालीम और तदरीस के अंदर मुझे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए वो उसूल बता दे ताकि उन उसूल के मुताबिक मैं तालीम और तदरीस कर सकूं। इलाहल आलमीन अगर मैं दुनिया का और काम कर रहा हूं, मैं जॉब कर रहा हूं, मैं नौकरी कर रहा हूं, तो इलाहल आलमीन मुझे शरीयत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता दे कि आका ने जिस तरह जॉब किया था ए अल्लाह उसी तरह मैं करूं। ये सब इस्तेआनत है, ये सब मदद है। ए अल्लाह हम तुझी से मदद मांगते हैं। अब हमारा हाल ये है कि हम नमाज में तो एतराफ करते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, लेकिन जहां हम मस्जिद से बाहर निकलते हैं हमारा हाल ये होता है कि हम दूसरों से भी इस्तेआनत तलब करते हैं। अब एक मसला सुनो, यहां अल्लाह कह रहे हैं कि हम तुझी से मदद मांगते हैं, हालांकि खुद शरीयत में नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बहुत सी जगहों पर मदद मांगने की तरफ हमें इशारा फरमाया कि मदद ले सकते हैं। मसलन फरमाया कि कोई बीमार है उसकी इयादत के लिए जाओ, उसका इलाज व मुआलजा कर दो, उसकी फिक्र कर लो, ये उसकी मदद करना हुआ, और वो उस तबीब को बुला रहा है उससे मदद ले रहा है। आरियत के तौर पर किसी चीज को किसी से ले लेना कि तेरा कपड़ा पहनने के लिए दे, मैं जरा आज पहन लू, एक कलम दे दे मैं उससे लिख लू, ये भी तो मदद लेना हुआ।
ये सारी मदद की शक्लें जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई और आयत ये कह रही है कि वइय्याका नस्तईन, हम तुझ ही से मदद मांगते हैं। तो फिर इसका क्या जवाब हो सकता है? इसका जवाब यह है कि वइय्याका नस्तईन का मतलब ए अल्लाह असले उसूल तो हम तुझी से मदद मांगते हैं, असबाब के दर्जे में हमें जरूरत पड़ जाए लेकिन हम उसको मुसब्बिबुल असबाब नहीं समझते। मुसब्बिबुल असबाब समझ कर के अगर किसी से मदद ली जाए ये कुफ्र हो जाता है, ये शिर्क हो जाता है। उसको खालिक को मालिक समझ करके मदद लेना ये शिर्क हो जाता है। बाकी वो भी मखलूक है, मेरा तआवुन कर दें, मेरी मदद कर दें, लेकिन असबाब के दर्जे में, मुसब्बिबुल असबाब नहीं, खालिक समझ कर नहीं, मालिक समझ कर नहीं। तो इस सूरत में दुनिया में इस तरह के रहना है तो एक दूसरे से तआवुन लिया करते हैं, वो इस आयत के खिलाफ नहीं है। वही इय्याका नस्तईन, ए अल्लाह असले उसूल, मुसब्बिबुल असबाब, मालिक व खालिक, पालनहार, हम तुझी को मांगते हैं और तुझी से मदद तलब करते हैं। ये है तर्जमा इस आयत शरीफा का, वही इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम, ए अल्लाह हमें सीधा रास्ता बता। इहदिना सिरातल मुस्तकीम, हिदायत का लफ्ज ऐसा है कि जो हमेशा खैर ही के लिए इस्तेमाल हुआ है। सिर्फ कुरान में एक जगह सवाल जहीम जहन्नम की तरफ इस्तेमाल हुआ है, वहदूहु मिला सवाल जहीम जहन्नम के लिए। यह तहक्कुमन कि तुमने दुनिया में शरीयत का मजाक किया था इसलिए लफ्ज वहां इस्तेमाल हुआ, वरना हिदायत का लफ्ज हमेशा खैर के लिए इस्तेमाल होता है। फिर हिदायत के दो माना, एक है इरातु तरीक और एक है इसाल इलल मतलूब। इरातु तरीक का मतलब मिसाल से समझो कि अगर कोई मुझे आकर के पूछे कि फला जगह मुझको जाना है, मैं यहां से बैठा बैठा रास्ता बताऊं कि आप इस तरह जाएं और आगे मुड़ेंगे, फिर वहां से वहां जाएंगे, फिर उस मोहल्ले में पहुंचेंगे, यह है रास्ता बता देना। और ईसाल इलल मतलूब का मतलब होता है कि आओ मेरी बाइक पर बैठ जाओ, मैं खुद तुम्हें पहुंचा दूं, चलो मैं साथ लेकर चलता हूं। तो हाथ पकड़ के पहुंचा देना उसको कहते हैं ईसाल इलल मतलूब। नबी की तरफ जब भी हिदायत की निस्बत हुई, कुरान की तरफ जब भी हिदायत की निस्बत हुई, तो इस सूरत में मतलब यह है कि नबी रास्ता बताता है, कुरान रास्ता बताता है। नबी ये काम नहीं करता कि हाथ पकड़ के हिदायत पर बैठा दे। अगर हाथ पकड़ के नबी हिदायत पर बिठाने वाला होता तो आपके चचा अबू तालिब बेईमान न जाते। इन्नक ला तहदी मन अहबबत वलाकिन्नल्लाह यहदी मन यशा, ए पैगंबर आप जिसको चाहें ईसाल इलल मतलूब नहीं कर सकते, हिदायत पर आप नहीं ले जा सकते, आपका काम रास्ता बताना है, कुरान का काम रास्ता बताना है। लेकिन अल्लाह की तरफ जब हिदायत की निस्बत होती है तो उसका माना होता है ईसाल इलल मतलूब, यानी अल्लाह हाथ पकड़ के ले चलता है। तो इहदिना अस्सिरात अल मुस्तकीम, ए अल्लाह हमें सिरात मुस्तकीम का रास्ता बता, यानी हमारा हाथ पकड़ के हमें पहुंचा दे। ये है हम अल्लाह से मांग रहे, कोई मामूली बात नहीं मांग रहे। इहदिना अस्सिरात अल मुस्तकीम, हमारा हाथ पकड़ के हमें पहुंचा दे अल्लाह तक। ये ए अल्लाह तेरे दीन तक, तेरी शरीयत तक, तेरी जात तक, ए अल्लाह तो हमारा हाथ पकड़ के पहुंचा दे। ये हिदायत सिरात अल मुस्तकीम। फिर अल्लामा इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि सिरात मुस्तकीम, मुस्तकीम उस रास्ते को कहते हैं जो सीधा भी हो, मुख्तसर भी हो, वसीअ भी हो, ये कुयूद के साथ जो हो उसको मुस्तकीम कहा जाता है, सीधा भी हो। मालूम होता है रास्ता अगर तेरा है तो इस सूरत में इंसान मंजिल पर पहुंचने से भटक जाएगा। नंबर दो, वो रास्ता वसी भी हो, कुशादा हो। इस्लाम का रास्ता बहुत वसी है, इतना वसी है, इतना वसी है, इतना वसी है कि खजूर के एक दाने पर भी मगफिरत का ऐलान है, एक पैसे पर भी मगफिरत का ऐलान है। और फिर उसके बाद मुख्तसर भी है
इतना मुख्तसर इतना मुख्तसर कि दुनिया में पीएम या सीएम तक पहुंचने के लिए मामलतदार और कलेक्टर और डीएम और प्राइवेट सेक्रेटरी न मालूम कितने वास्तों के बाद जाकर आप पीएम या सीएम तक पहुंच सकते हैं। हक तआला जल्ला शानहू फरमाते हैं मुझ तक पहुंचने के लिए किसी वास्ते की जरूरत है, ये इतना मुख्तसर है। इसीलिए हक तआला जल्ला शानहू फरमाते हैं قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم, मेरे बंदो पैगंबर आप कह दीजिए या इबादी الذين اسرفوا, जो मेरे बंदों ने हद से तजावुज किया, बहुत गुनाह किए, لا تقنطوا من رحمة الله, रहमत से ना उम्मीद ना हो जा, मुझसे माफी मांग लो, मैं माफ कर दूंगा। यहां किसी वास्ते को जिक्र नहीं किया, डायरेक्ट अपने रब से मांगो और वो रब माफ करने वाला है। तो अल्लामा इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं इसको मुस्तकीम कहा जाता है। मालूम होता है एच पेच वाला रास्ता वो सिराते मुस्तकीम नहीं हो सकता है, और जो बहुत लंबा हो वो रास्ता मुस्तकीम नहीं हो सकता है, जो तंग हो उस पर कैसे चलेंगे वो मुस्तकीम नहीं हो सकता है। ए अल्लाह हमें सिराते मुस्तकीम अता फरमा, सीधे रास्ते की हिदायत अता फरमा, यानी हमें सीधे रास्ते पर पहुंचा दे, ये है मतलब। अब वो सीधा रास्ता कौन सा है, मैं और आप हम तो क्या मुतय्यन कर सकते थे कि वो सीधा रास्ता कौन सा है। हक तआला जल्ला शानहू फरमाते हैं कि मैं तुम्हें बताता हूं वो सीधा रास्ता, सिरात अल्लदीना अनअमत अलैहिम, ए अल्लाह वो रास्ता जिन पर तेरा इनाम हुआ, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम किया, कौन है वो। अब भी बात जो है कुछ जो है नाकिस मुजमल है, सिरात अल्लदीना अनअमत अलैहिम ये है सिरात मुस्तकीम, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम किया, तेरा इनाम हुआ रूहानी एतबार से, वो लोग उनका रास्ता हमें बता दे। सिरात अल्लदीना अनअमत अलैहिम इसकी तशरीह और तफसीर अल कुरान युफस्सिरु बाज़हु बाज़ा, कुरान ही इसकी तफसीर दूसरी जगह करता है, من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين, ए अल्लाह नबियों वाला रास्ता जो तेरी रजा पर चलने वाले थे, सिद्दीकीन वाला रास्ता, सिद्दीकीन जमा का लफ्ज लाना ये इस बात की दलील है कि इस उम्मत में बहुत सारे सिद्दीक होंगे, एक सिद्दीक नहीं, सिद्दीक बहुत सारे होंगे। सिद्दीक किसको कहते हैं, जिसकी जिंदगी में कभी झूठ ना हो उसको सिद्दीक कहा जाता है। ये एक अगर एक ही सिद्दीक इस उम्मत में होता तो सिद्दीकीन जमा क्यों लाते। मालूम होता है इस उम्मत में सिद्दीक बहुत से, फिर अबू बकर सिद्दीक को जो सिद्दीक का लकब मिला इसका जवाब ये है अबू बकर इन सिद्दीकों के इमाम है, इनके सबसे बड़े हैं, पेशवा है, इमामु सिद्दीकीन है अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु, इमामु सिद्दीकीन है, सारे सिद्दीकीन जो इस उम्मत में उनके वो इमाम है, पेशवा है, रहबर है। तो मिनन नबीयीन, ए अल्लाह कौन सा रास्ता, नबियों वाला रास्ता, सिद्दीकीन वाला रास्ता, शोहदा वाला रास्ता जिन्होंने तेरे दीन के खातिर अपनी जान को दे दिया, और सालिहीन नेक लोगों का रास्ता, कौन नेक लोग कौन है, इन फी खल्क السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله, जो अल्लाह का जिक्र करते हैं, الذين يذكرون الله قياما खरे खरे وقعودا बैठे बैठे وعلى جنوبهم बिस्तर पर लेटते हैं तो भी अल्लाह तो ही उनके सामने होता है, ويتفكرون في خلق السماوات والارض, और ये अल्लाह तेरी इस तखलीक में गौर व फिक्र हर वक्त, यानी कोई इबादत नहीं होती है तो भी वो तेरी तखलीक को देख करके उनके ईमान में इजाफा होता रहता है। ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار, यही वजह है कि दलाइल को देखकर तौहीद का कायल होना ये तो जरूरी है, उसके लिए नबी की नबुव्वत का वहां तक पहुंचना जरूरी नहीं। ये मसला याद रखे, हजरत सुलेमान अबू हनीफा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं अगर कोई पहाड़ की चोटी पर रहता था और नबी की नबुव्वत और नबी का आदमी वहां तक नहीं पहुंचा,
ठीक है उसको नबुव्वत का पता नहीं चला, किसी नबी की आमद का पता नहीं चला, लेकिन दलाइल जो थे अल्लाह की तौहीद के, इन दलाइल को देखकर भी अगर वो ईमान नहीं लाया, चाहे वहां तक नबी की इत्तला और नबुव्वत और बात नहीं पहुंची, इमाम अबू हनीफा फरमाते वो नाजी नहीं है नारी होगा। अल्लाह ताला ने इतने सारे दलाइल दिए थे तुमको, और अगर वो सिर्फ दलाइल को देख करके अल्लाह की तौहीद का कायल हो जाता है और नबी का तो उसको पता चला ही नहीं, इसलिए नबी पर ईमान का कोई सवाल पैदा नहीं होता। इमाम साहब फरमाते वो नाजी है जन्नत में जाएगा। तो हकीकत ये है कि ये वो सालिहीन है जिनकी जबान झूठ से पाक, आमाल गंदगियों से पाक, बुराइयों से पाक, ये है सालिहीन। हम इसको मांग रहे हैं सिरात अल्लज़ीना अनअमत अलैहिम मिनन नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदा वस्सालिहीन। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब इंतकाल हुआ और आपकी वफात हुई और आपने इस दुनिया से जब पर्दा फरमाया, उस मौके पर आपकी जबान पर जो अल्फाज थे वो थे अल्लाहुम्मा रफीकल आला, अल्लाहुम्मा रफीकल आला, अल्लाह मैं रफीक आला को मिलना चाहता हूँ। रफीक आला से कौन मुराद है? बात कहते हैं अल्लाह की जात मुराद है। हजरत आयशा फरमाती है रजी अल्लाह तआला ना कि बार बार अल्लाह के नबी यूं उंगली उठाते थे, अल्लाहुम्मा रफीकल आला, अल्लाहुम्मा रफीकल आला, आखिरी मरतबा यूं उंगली उठाई अल्लाहुम्मा रफीकल आला और यूं हाथ गिर गया, आपकी रूह परवास कर गई। और उस वक्त अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम मेरी गोद में थे, बैन सहरी व नहरी, मेरी गोद में थे। तो आखिरी कलिमा जो आपका था अल्लाहुम्मा रफीकल आला, सवाल ये होता है कि आखिरी कलिमा तो मम्मा तो वह यालम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, जबकि नबी अलैहिस्सलाम ने आखिरी मौके पर ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं कहा है, आपने रफीक आला कहा है। किसी ने कहा कि रफीक आला से अल्लाह ही मुराद है, किसी ने कहा इससे मलाइका मुराद है। अल्लामा सुहेली रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े मुहद्दिस और वली कामिल गुजरे हैं, आप ये फरमाते हैं कि रफीक आला से मतलब आपने मिनन नबीयीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाए वस्सालिहीन की तरफ इशारा किया कि अल्लाह मैं इनसे मिलना चाहता हूं, यानी जो अंबिया सिद्दीकीन शोहदा और सालिहीन है, मैं इनकी जमात में अब आना चाहता हूं। और जाहिर सी बात है इन सब की मौत जो है वो इहदिनस सिरातल मुस्तकीम पर हुई है, इसका मतलब मैं सिरात मुस्तकीम पर मरना चाहता हूं और सिरात मुस्तकीम वही है ला इलाहा इल्लल्लाह। मालूम होता है कि रफी के आला का मतलब भी यही है कि ला इलाहा इल्लल्लाह पर मैं मौत चाहता हूं। इसीलिए मुफस्सिरीन और मुहद्दिसीन ने लिखा है कि आखिरी वक्त में हर वो कलेमा जो अल्लाह की तौहीद पर दलालत करता था, चाहे वो जिस जबान में उसने बोला हो, इशारे से बोला या जबान से बोला, अगर वो तौहीद रब्बानी पर दलालत कर रहा है तो वो ईमान पर दुनिया से रुखसत हुआ है। बहरहाल इहदिनस सिरात अल मुस्तकीम जब हमने मांगा तो वो सिरात मुस्तकीम कौन सा है? अल्लाह ने हमको मांगने का सलीका बताया कि मुझसे क्या मांगोगे तुम, न कोठी न बंगला न जवाहिरात मांगोगे, तुम मुझसे सिरात मुस्तकीम मांगो। अल्लाह हमने तुझसे सवाल किया, हमें सिरात मुस्तकीम अता फरमा, तो अब वो सिरात कौन सा है, वो सिरात मुस्तकीम है क्या? अल्लाह खुद ही कह रहा है सिरात अल्लज़ीना अनअमत अलैहिम, वो रास्ता जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ वो कौन है? मिनन नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदा वस्सालिहीन। और साथ साथ अल्लाह ने फरमा दिया गैरिल मग़दूब अलैहिम वलद्दालीन, ए अल्लाह उनके रास्ते पर न चलाना जिन पर तेरा गुस्सा नाजिल हुआ, जिन पर तेरा गजब नाजिल हुआ, और उन लोगों के रास्ते पर भी न चलाना जो गुमराह हो गए। तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया गैरिल मग़दूब अलैहिम से यहूद है और वलद्दालीन से नसारा। वजह उसकी ये है कि अहले तौरात ने तआला जल्ला शानहू की बहुत सारी बातों को नहीं माना, जिसके नतीजे में अल्लाह का उन पर गजब नाजिल हुआ, और ईसाई ने हजरत ईसा अलैहि सलाम को नबी मानने के बजाय रब बना दिया, ये गुमराह हो गए
और गुमराही के अंदर चल पड़े, इसलिए इनको ज़ालिम कहा गया। तो गोया हमें ये सबक दिया गया कि सिराते मुस्तकीम को मांगो, मग़ज़ूब अलैहिम के तरीक को न मांगो और ज़ालिम के तरीक को भी न मांगो। फिर मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि गैरिल मग़ज़ूब को मुकद्दम किया और ज़ालिम को मुअख्खर किया। उसकी वजह यह है कि गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम में जिस कौम की तरफ कुरान इशारा कर रहा है, जिन पर गज़ब नाजिल हुआ, उन्होंने दो दो नबियों का इनकार किया, ईसा अलैहिस्सलाम और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बख़िलाफ ज़ालिम ने सिर्फ एक नबी का इनकार किया, वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था। तो उनकी बात बड़ी हुई थी इसलिए उनको पहले जिक्र फरमाया और इनकी बात उनसे कम थी इसलिए उनको बाद में जिक्र फरमाया। बहरहाल इस सूरत के अंदर अल्लाह ने हमें मांगने का तरीका भी बताया। शुरू में तआला जल्ला शानहू ने अपनी रहमत को और अपनी तारीफ को बयान फरमाया और बाद में बंदे को अपने रब से मांगना और क्या मांगना उसका रास्ता बताया। हिदायत मांगो, जलालत से पनाह मांगो और ईमानी दवाम मांगो, कुफ्र से पनाह मांगो, ये इस बात की तरफ इशारा फरमाया। फिर अजीब व गरीब लतीफा मुफस्सिरीन ने लिखा है कि सूरत जब शुरू हुई तो शुरू की तीन आयतों में तआला जल्ला शानहू ने गाइब के अल्फाज इस्तेमाल किए, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ए अल्लाह तेरी तारीफ ये नहीं, सारी तारीफ अल्लाह के लिए, अब रहमान रहीम जो रहमान रहीम है, मालिकी यौमिद्दीन जो कयामत के दिन का मालिक है, गाइब के अल्फाज है, हाजिर के अल्फाज नहीं है। और इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लदीना से हाजिर के अल्फाज अल्लाह ताला को खिताब करके हम कह रहे हैं, इय्याका नअबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं, तुझ ही से मदद मांगते हैं, तू हमको सीधा रास्ता बता, इहदिना सिरातल मुस्तकीम। तो पहली तीन आयतों के अंदर गाइब है और यहां से हाजिर है, इसलिए कि पहली तीन आयतों में अल्लाह की तारीफ है और तारीफ में गैबूबत से इखलास ज्यादा पैदा होता है। जितनी गायबाना बोलेंगे हम इतना ही इखलास ज्यादा होगा। और इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन से इबादत का सिलसिला शुरू होता है और इबादत में हुजूरी जरूरी, जब तक अल्लाह की हुजूरी सामने नहीं होगी वहां तक इबादत में लज्जत नहीं आएगी। इसलिए मुफस्सिरीन ने लतीफा लिखा कि मा कबल आयात में तारीफ है और तारीफ में गैबूबत पसंदीदा है और इबादत में हुजूरी चाहिए, इसलिए इय्याका नअबुदु से खिताब किया गया। ऐसे तो इस सूरत की बहुत लंबी चौड़ी तशरीह है, अगर इसकी वजाहत की जाए तो शायद आखिरी अशरा भी खत्म हो जाएगा। बस मैं इन्हीं चंद बातों पर इस्तीफा करता हूं और दोबारा इसका तर्जमा रिपीट कर देता हूं। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो सारे जहान का रब है, जो रहमान और रहीम है, जो कयामत के दिन का मालिक है। इय्याका नअबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं, व इय्याका नस्तईन, हम तुझ ही से मदद मांगते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ए अल्लाह तू हमें सीधा रास्ता बता, सिरातल लदीना अनअमत अलैहिम, उन लोगों का रास्ता जिन पर तेरा इनाम हुआ, कौन है वो दूसरी जगह, मिनन नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाए वस्सालिहीन, यहाँ है गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम, ए अल्लाह उन लोगों का रास्ते पर हमें न ले जाना जिन पर तेरा ग़ज़ब नाजिल हुआ, वलद्दाल, या जो गुमराह हुए। इसके बाद आमीन अखीर में है तो आमीन बोलना चाहिए, चूंकि ये दुआ है और दुआ के अखीर में आमीन है। रिवायतों से मालूम होता है कि नबी अलैहिस्सलाम अलहम्दु के बाद आमीन बोलते थे। आमीन इस उम्मत की खसूसियत है, अगली उम्मत को यह लफ्ज नहीं मिला था, तो ये इस उम्मत की बहुत सारी खसूसियात में ये लफ्ज भी है आमीन का। इसका माना होता है इस्तजीब दुआ अना, ए अल्लाह हमारी दुआ को कबूल फरमा। मालूम होता है कि हम जब दुआ करें तो उस मौके पर आमीन बोले, बल्कि हम इनफिरादी तौर पर जब दुआ करते हो तो भी अखीर में दुआ पूरी होने से पहले आमीन बोल देना चाहिए, यानी हमने अपनी दुआ की अखीर में, अपनी दुआ के अखीर में हाथ फेरने से पहले और दुआ के खत्म से पहले आमीन बोल दो। आमीन महर है, आमीन जो है वो महर है और दुआ अजीमुल मर्तबत है और आमीन खुद दुआ है। इस्तजीब दुआ ना, अल्लाह हमारी दुआ कबूल फरमा, तो ये भी तो दुआ हुई और दुआ वो खुद इबादा है।
दुआ जो है वो इबादत का मग़्ज़ है। दूसरी रिवायत में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दुआ हुल इबादत, दुआ खुद इबादत है। बहुत सी मरतबा इंसान सोचता है दुआ करने के बजाय दो रकात पढ़ लूं, दुआ करने के बजाय कुरान शरीफ पढ़ लूं, ये तो खुद इबादत है। और ऐसी जबरदस्त इबादत है, ऐसी जबरदस्त इबादत है कि इसमें अपनी तलब भी है और अल्लाह से लेना भी है और इबादत भी। फिर इसी के साथ साथ जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआएं मांगी है उन दुआओं को याद करो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वो एहतमाम फरमाया दुआ के मांगने में कि आपकी दुआ में दीन भी है दुनिया भी है, कोई जर्रा आपने नहीं छोड़ा जो आपने न मांगा। अल हिज्बुल आजम को अगर आप पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआएं मांगी ऐसी जबरदस्त दुआ है कि शायद मेरी दुआओं में दुनिया आवे तो आखिरत ना आवे, आखिरत आवे तो दुनिया ना आवे। अल्लाह के नबी की दुआ में दीन भी है, दुनिया भी है, औलाद का बनना भी है, मसाइल का हल होना भी है, सारी दुआओं के अंदर अल्लाह के हक। चूंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये दुआएं इल्का की जाती थी अल्लाह की तरफ से, और अल्लाह अपने नबी को वही तो बताएगा जो हकीकत में अल्लाह ताला की तरफ से मिलने वाला है, तो उन दुआओं का इस्तेमाल करना चाहिए जो नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मांगा है। आम तौर पर हम उन दुआओं को याद नहीं करते, हम मांगते नहीं, और होता यह है कि कभी असर और फजर के बाद मस्जिद में इमाम साहब जो पढ़ देते हैं वो दुआ का पढ़ना हुआ, मांगना नहीं हुआ। रब्बना आतिना फिद्दुनिया रब्बना ज़लमना अनफुसना पढ़ लिया, बाकी उसका न माना जानते हैं न उसकी हकीकत समझते हैं, कुछ भी नहीं है, हमें पता ही नहीं है कि इसमें क्या कहा जा रहा है और क्या मांगा जा रहा है। तो दुआ पढ़ना नहीं है, दुआ करना है, और दुआ करने के लिए उसके मानी को समझना जरूरी है। दुआएं मनकूला व मासूरा मिनल कुरान वल हदीस, कुरान से जो दुआएं मनकूल है और अहादीस मुबारका से जो दुआएं मनकूल है उन दुआओं को याद करना चाहिए और अपने रब से मांगना चाहिए। आखिरी अशरा मांगने का है, अपने रब को मनाना है, रूठे हुए रब को मनाना है, और उस रब को मनाना है कि जो हमसे नाराज हो गया, जिसकी बुनियाद पर अपने मस्जिद के दरवाजे भी उसने बंद कर लिए हैं। हमें उस रब को मनाना है कि जो अपने हरम में दोबारा हमको बुला ले, हमें मजार अकदस पर दोबारा बुला ले, और हमारा रब हमसे राजी हो जाए। अपने रुते हुए रब को मना लो, वरना फिर हमारे हालात बड़े खतरनाक इससे भी बढ़कर होंगे, इसलिए कि कायनात को चलाने वाला वही अल्लाह है, वही अल्लाह है, वही अल्लाह है, और अल्लाह इसमें आजम है। सैयदना अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मुरीद ने एक मर्तबा हजरत से फरमाया हजरत इसमें आजम क्या है? हजरत ने फरमाया कभी बताऊंगा, फिर पूछा कभी बताऊंगा, फिर पूछा कभी बताऊंगा। ये तलब पैदा करना था एकदम से नहीं। आजकल न तालिब में तलब रही न मुरीद में तलब रही, कुछ भी नहीं। शेख के साथ जो तलब होनी चाहिए वो कुछ भी रहा ही नहीं। हजरत ने बहुत मर्तबा कह दिया बाद में बताऊंगा। एक दिन जब इसरार हुआ तो हजरत उसको लेकर चले समंदर के किनारे और फरमाया मेरी बात मानोगे? कहा बिल्कुल। कहा बात मानोगे तो इसमें आजम बताऊंगा, इस पानी में उतरो। अब वो समंदर में उतरा, कहा मैं जहां तक कहूं वहां तक जाओ। चलने लगा, पानी आया घुटनों तक, कमर तक, गले तक, और जोश, बहरहाल समंदर का पानी था, जोशे मार रहा था, तो गियानी थी, और हजरत फरमा रहे अंदर जाओ। वो कह रहा है हजरत अब डूब जाऊंगा। फरमाया अंदर जाओ, बात मानो मेरी, अंदर जाओ। अब वो डूबने के लिए ऊपर नीचे हो रहा है, वो कह रहा है हजरत बचा लीजिए, मैं बहुत परेशान हूं। हजरत कह रहे हैं अंदर जाओ। इतने में एक मौज आई और मौज ने उठा करके उसको किनारे पर फेंक दिया। वो किनारे पर बैठ गया, जब उसको सांस बैठ गई तो हजरत ने फरमाया क्या हुआ? कहा हजरत मैंने आपको बहुत कहा बचा लीजिए बचा लीजिए, आपने तो कोई तवज्जो की नहीं, बल्कि और कहते रहे अंदर अंदर अंदर। तो मेरी जबान से जुमला निकला कि अब सारी तरफ से असबाब टूट चुके हैं, अल्लाह तो ही बचाने वाला है। बस मैंने ये कहा तो अल्लाह ने मौज के जरिए से मुझे बचा लिया। सैयदना अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया लफ्ज़े अल्लाह को इखलास के साथ पुकारना इसमें आजम है। लफ्ज़े अल्लाह
इखलास के साथ पुकारना इसमें आजम है। इसीलिए हमारे सिलसिले नक्शबंदिया के बाद बुजुर्गों ने यूं लिखा है कि जब तुम अस्माए खुदाबंदी को पढ़ो तो हर सीफत के साथ, हर नाम के साथ अल्लाह बोलो, अल्लाह रहमान, अल्लाह रहीम, अल्लाह गफूर, अल्लाह सत्तार, अल्लाह फ़आल लिमा युरीद, अल्लाह कुद्दूस, अल्लाह मुमिन, अल्लाह मुहैमिन, अल्लाह अजीज, अल्लाह जब्बार, अल्लाह मुतकब्बिर, हर सीफत के साथ अल्लाह बोलते चले जाओ। फरमाया सिफात खुदाबंदी खत्म होगी इतने में अल्लाह का इसमें आजम भी चलता रहेगा, जो दुआ करोगे अल्लाह कबूल करे। तो ये इसमें आजम है, हम तमाम को लफ्ज अल्लाह का विर्द करना चाहिए। अल्लाह अल्लाह का इसमें आजम है, इस नाम से जब कोई इखलास के साथ अल्लाह को पुकारता है हक तआला जल्ला शान हो उसकी दुआ को जरूर सुनता है। अल्लाह जल्ला शान हो हम तमाम को आमाले सालेहा की तौफीक अता फरमाए, अखलाके रजीला से हम सबकी हिफाजत फरमाए, बुराइयों से हमारी हिफाजत फरमाए। आखिरी अशरा है, इसकी कदर कर ले, जो कुछ हो सके अल्लाह को राजी कर ले, मना ले। एक रिवायत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बहुत मशहूर रिवायत है जो आपने भी सुनी होगी, कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर की पहली सीढ़ी पर कदम रखा तो फरमाया आमीन, दूसरी पर कदम रखा तो फरमाया आमीन, तीसरी पर कदम रखा तो फरमाया आमीन। सहाबा ने फरमाया या रसूलल्लाह कोई था तो नहीं और आप आमीन बोलते जा रहे थे? फरमाया जिब्रील अमीन थे वहां, और जिब्रील अमीन ने तीन बददुआएं दी और मैंने उस पर आमीन कहा। उसमें एक बददुआ यह थी कि हलाक हो वो आदमी जिसको रमजानुल मुबारक का महीना मिले और उसकी मगफिरत ना हो। तो अल्लाह के नबी कहते हैं मैंने कहा आमीन। अल्लाह, जिब्रील की बद्दुआ ही कितनी ऊंची, और उस पर नबी की आमीन ने तो और ज्यादा उसको सख्त बना दी। दूसरी दुआ थी हलाक हो वो आदमी जिसके वालिदैन जिंदा हो और उनकी खिदमत करके वो जन्नत ना कमाए। नबी ने फरमाया आमीन, हलाक हो तो मुबारक महीना चल रहा है और हमारी मगफिरत ना हो तो हमसे बढ़कर बदकिस्मत कौन हो सकता है, हमसे बढ़कर बदअखलाक कौन हो सकता है अल्लाह की नजर में, हमसे बढ़कर गिरा हुआ कौन हो सकता है। इसलिए अपने रब को मनाने की फिक्र करें, अपने रब को बहुत मनाएं, रो रो करके मनाएं, और मालिक करीम को मनाने की कोशिश करें। वो बहुत जल्दी मानता है, इतना जल्दी मानता है, इतना जल्दी मान जाता है कि इतने जल्दी तो हमारे माँ बाप भी राजी नहीं होते। अल्लाह ताला हम तमाम को इस आखिरी अशरे की कदरदानी की तौफीक अता फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबी करीम बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन व अला आलिही व सहबिही अजमाईन। اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين। अल्लाह हमने अपनी जातों पर बहुत जुल्म किया है, अगर आपने माफ नहीं किया तो हमसे बढ़कर खसारे वालों में से कोई नहीं होगा। अल्लाह हमसे बढ़कर जलीलों में से कोई नहीं होगा, हमसे बढ़कर कमीनों में से कोई नहीं होगा। इलाहल आलमीन आप हमें माफ फरमा दीजिए, अल्लाह हमें माफ फरमा दीजिए, अल्लाह हमें माफ कर दीजिए, अल्लाह हमें माफ कर दीजिए। अल्लाह माफ न करना चाहे तो भी माफ कर दे, अल्लाह माफ न करना चाहे तो भी माफ कर दे। अल्लाह तू हमें न देख, तेरी शान रहमत को देख, शान करीमी को देख। ए अल्लाह हम जाहिर में अच्छे हैं बातिन में गंदे हैं, ए अल्लाह हम जाहिर में अच्छे हैं बातिन में गंदे हैं। अल्लाह हमारे जाहिर को भी पाक फरमा दे, हमारे बातिन को भी पाक फरमा दे। अल्लाह हमारे जाहिर को भी पाक फरमा दे, हमारे बातिन को भी पाक फरमा दे। इस आखिरी अशरे में अल्लाह मगफिरत का वादा तूने खुद किया है, हमें माफ फरमा। अल्लाह हमें माफ फरमा, अल्लाह हमें माफ फरमा। अपने दर से खाली हाथ वापस न फेर, अल्लाह अपने दर से खाली हाथ वापस न फेर, अल्लाह अपने दर से खाली हाथ वापस न फेर। इलाहल आलमीन दुनिया में कोई फकीर भूखा इंसान किसी मालदार के दरवाजे पर जाता है और उसका दरवाजा बंद होता है तो वो फकीर सोचता है जब ये दरवाजा खुलेगा तो मेरी जरूरत पूरी हो जाएगी। हम सब भी तेरे दरवाजे पर आए हुए हैं, ए अल्लाह आप अपना दरवाजा खोल दीजिए, अल्लाह अपना दरवाजा खोल दीजिए, अल्लाह अपना दरवाजा खोल दीजिए,
मगफिरत फरमा दीजिए, इनायतों से मालामाल फरमा दीजिए, निगाह रहमत फरमा दीजिए। ए अल्लाह तेरी एक निगाह होगी हमारा बेरा पार हो जाएगा, अल्लाह तेरा एक करम वाला ए अल्लाह साया होगा और हमारा बेरा पार हो जाएगा। ए अल्लाह हमको हमारी नस्लों को माफ फरमा, हमारे अहलोयाल बीवी बच्चों को माफ फरमा, हमारे मुतालिकीन अहिब्बा महबूबीन को रिश्तेदारों को माफ फरमा। अल्लाह हमारे वालिदैन को असातिज़ा को पूरी उम्मते मुस्लिमा को माफ फरमा, सबके गुनाहों को माफ फरमा। ए इलाहा आलमीन बे औलादों को औलाद अता फरमा, जिनको मुजक्कर औलाद की जरूरत है मुजक्कर अता फरमा, जिनको मुअन्नस औलाद की जरूरत है मुअन्नस अता फरमा, जिनके घरों में झगड़े हैं झगड़ों को खत्म फरमा। अल्लाह बीमारों को शिफाए दाइमा मुस्तमिर्रा अता फरमा, मरहूमीन की मगफिरत फरमा, मौजूदा बलाओं को दूर फरमा। अल्लाह इस बला में चारों तरफ से मौत की खबरें आ रही है, मौला हमारे अभी मिलने वाले मौली फैजल ने बताया कि इलाहा आलमीन उनके रिश्तेदार के अंदर उनके पड़ोस में बिल्कुल नौजवान बच्ची 29 साल की इसी बीमारी में ए अल्लाह तेरी प्यारी हो गई, उसकी मगफिरत फरमा। और भी बेशुमार लोग हैं कि जो मर रहे हैं, ए अल्लाह इस बला को दूर फरमा, इस वबा को दूर फरमा, इन परेशानियों को दूर फरमा, हालात को खुशगवार फरमा। मौला तू राजी हो जा, मौला तू राजी हो जा, मौला तू राजी हो जा, अल्लाह तू राजी हो जा, अल्लाह तू राजी हो जा, अल्लाह अपने हबीब को हमसे राजी कर दे, अल्लाह हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राजी कर दे। अल्लाह जो मांगा अपने फजल से अता फरमा, जो नहीं मांगा अपने फजल से नसीब फरमा। सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिक या